तो कल के व्लॉग में मैंने बोला था कि वो अपना KTM कोल्हापुर सर्विस सेंटर गया था, तो वहाँ पे उन्होंने साफ साफ मना कर दिया था कि चेन पॉकेट बाहर से लेके आए तो हम नहीं डालेंगे, क्योंकि वो बाहर का वो प्रोडक्ट अलाउड नहीं करते हैं। तो उसकी वजह से वहाँ से मैं निकल के फिर अपने घर पे आ गया था, और वहाँ पे थोड़ा उनको मैं बहस किया था कि मतलब दूसरी वही मतलब कंपनी नहीं, वही KTM वाले, जैसे कि उनका ही प्रोडक्ट बाहर का सर्विस सेंटर है तो वो तो अलाउ करते हैं। जैसे कि इधर ही आज मैं जा रहा हूँ इशलकरंजी को, वो लोग अलाउ करते हैं। तो मैं उनको बोला कि वो लोग तो अलाउ करते हैं, आप क्यों नहीं करते? वो बोलते हैं कि हमारा वैसा नहीं है, वैसा वैसा बोलने लगे। फिर मैं क्या बोलूँ उसको, कुछ भी नहीं बोला। फिर ज़्यादा थोड़ी बहस नहीं की, फिर निकल गया था। तो भाई अभी मैं जा रहा हूँ इशलकरंजी को, यहाँ से अराउंड 10 किलोमीटर है। देखते हैं वहाँ पे चेन पॉकेट डलवाते और उसमें क्या क्या कट हुआ वो भी सब डलवा देंगे, और सर्विस करवाने का है, फुल सर्विस। और इंजन ऑयल चेंज, ऑयल फिल्टर, हो सके तो एयर फिल्टर भी चेंज, ये सब चेंज करवाने का है। और आगे बड़ी गाड़ी आ रही है भाई साहब, क्या धूल मिट्टी उड़ा रही है, वाह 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 वाह। हम साइड में रहेंगे, ट्रेलर है, देखो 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 क्या ही उड़ा रहा है। और आज हम ऐसे रास्ते पे आ गए, क्या पढ़ने का। कल भी मैं वहाँ जाते जाते लेट हुआ था, आज भी लेट ही हो रहा हूँ, बट आज ठीक है, आज टाइम है अपने पास। उन्होंने बोला था 1 से 1.5 घंटा लगेगा, हम करके दे देंगे। तो अभी निकल तो गए, देखते हैं क्या होता है वहाँ पे जाते हैं तब। और ये मतलब KTM वाले यार, कोल्हापुर में वहाँ पे गया था तो मैं उन्हों को पहले क्या पूछा कि मेरे को चेन पॉकेट डालने का है, RC 390 2017 मॉडल। तो उन्होंने बोला कि ठीक है सर, आपको हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं है, आपको पेमेंट थोड़ा बहुत आधा करना पड़ेगा, उसके बाद में हम एडवांस में लेके मंगवा देंगे। अभी आप बात समझ रहे हो, उनके पास प्रोडक्ट भी नहीं है और बाहर का लेके जाते तो अलाउ नहीं करते। नहीं, अलाउ नहीं करने के बाद ठीक है मान लिया, बट जो चीज़ नहीं है वो तो रखो। और मेन बात कि उनका जो KTM का वो थोड़ा महंगा पड़ता है। चलो महंगा की अलग बात है कि वो कंपनी का है, बट यार क्या बोलने का, डाल के देने में उनको क्या हो रहा था। बहुत दिमाग ख़राब हुआ कल तो वहाँ जाके। मतलब अराउंड में 70 किलोमीटर दूर गया था, 70 किलोमीटर, समझ रहे? 70 किलोमीटर कोई कम नहीं होता है। 500 का पेट्रोल में फूकवा के वहाँ गया, वहाँ पे जाके पता किया तो बोल रहे हैं कि आई एम सॉरी सर। अभी क्या करो सॉरी से? सॉरी से नहीं, सॉरी का करो क्या? 500 का पेट्रोल मेरा रिटर्न आ जाएगा, या आपने चेन पॉकेट डाल के दिया, सर्विस करके दिया, क्या बोलने का। और वो क्या बोल रहे हैं कि चेन पॉकेट बाहर से डलवा दो और सर्विस हमारे पास आ जाना। मैं बोला बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा बोलते हैं। जब चेन पॉकेट बाहर से डलवाऊँ तो सर्विस तुम्हारे पास क्यों करवाऊँ? फिर आते आते बीच में इधर मैं पूछ के आया था, इशलकरंजी हमारे थोड़ा यहाँ से समथिंग 15 किलोमीटर दूर पड़ता है। तो वहाँ मैं पूछ के आया था, तो उन्होंने बोले कि हाँ सर कल आ जाना, हम डाल देंगे और सर्विस भी कर देंगे। अराउंड 1 से 2 घंटा बोला था। देख रहे, ये होती है बेस्ट सर्विस। नहीं, वो भी KTM है, ये भी KTM है, सर्विस सेंटर तो आखिरकार एक ही है ना। ऐसा तो है नहीं कि वो KTM है इधर बजाज है, ऐसा तो नहीं है ना। सुधर जाओ कोल्हापुर वाले सर्विस सेंटर वाले KTM, सुधर जाओ। और आज हम एक दूसरे रास्ते से जा रहे हैं, और ये रास्ता कुछ ऐसा ही दिखेगा, बहुत अच्छा है, सिंगल रास्ता है, गाँवों में होके जाता है। जैसे कि हमारा गांव है ऐसा ही लगता है, हमारा रास्ता राजस्थान में है ना, वैसा ही लगता है। राजस्थान में क्या है, थोड़ा सूखा सूखा ज़्यादा है, इधर पानी की वजह से वो ज़्यादा है हरा भरा। तो ये भेड़ बकरी है, चरा रहे आराम से अंकल लोग, चाचा लोग। आज हमारी ब्यूटी हो जाएगी एकदम न्यू, मतलब बॉडी से न्यू नहीं, इंजन से न्यू।
फुल सर्विस हो जाएगी। और ये चाचा देखो भैंस के लिए चारा लेके जा रहे हैं आराम से। खेतों में वे पंप भी है, वो जो स्प्रे मारते हैं फसल पे, दवाई वगैरह मार के फिर आराम से। अभी खाने का टाइम हुआ है तो आराम से जो भी सारा है वगैरह लेके निकल गए घर की तरफ। अभी मस्त जाएंगे, पहले नहाएंगे, फिर खाना खाएंगे, फिर सो जाएंगे। मुझे पता है इधर के लोग ऐसा ही है, 2 घंटा तो उनको नींद अच्छे से चाहिए ही चाहिए। और इधर कुआ है, सो फूल बहुत लगाया था। ये वो क्या बोलते हैं, वो बनाते हैं माला वगैरह कुछ, तो उसके लिए फूल है। रास्ता बहुत अजीब है। आज पता नहीं कुछ तो है, त्योहार वगैरह कुछ तो है। अभी थोड़ा अच्छा रास्ता आया है। सिरोल गाँव है, उधर से होके आता तो अराउंड 21 किलोमीटर है। और यहाँ से जब मैं आया तो 15 किलोमीटर है। 15 किलोमीटर बता रहा था और वही हुआ। और कल मैं उधर से नोटिस किया था, तब मेरे को पता चला कि वहाँ पे अराउंड 21 के आसपास है। या थोड़ा रास्ता बीच में ख़राब है, वो भी बन रहा था, बट ठीक है, नज़दीक है। 5 या 6 किलोमीटर का। कितना उड़ा के जा रहा है भाई भाई। सब वही फैक्ट्री है। आ जाओ भाई, अभी लाइट दे दी है तो आ जाओ। हम थोड़े ना बोल रहे हैं, हम क्या है, हम तो इधर चल जाएंगे। हम थोड़े रोड पे टैक्स भरते हैं, सिर्फ टैक्स तो आप लोग ही भरते हो। आ गया अपना KTM। टर्न राइट।
और फाइनली अपन आ गए KTM सर्विस सेंटर। इधर तो एक भी गाड़ी नहीं है, फिर अपना काम अच्छे से हो जाएगा।